नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल डेली रोज में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सीतोपलादी चूर्ण के बारे में दोस्तों, जो कि एक क्लासिकल मेडिसिन है। लगभग सभी ब्रांड्स का आता है। काफ़ी सालों से इसका इस्तेमाल होता आ रहा है। अब हम बात करेंगे सीतोपलादी के बारे में। इसमें कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स होते हैं, इसके क्या फ़ायदे हैं, इसको लेना कैसे है और इसके साइड इफ़ेक्ट क्या है, सारी जानकारी आज इसकी वीडियो में आपको दी जाएगी। दोस्तों, पहले इसके इंग्रेडिएंट की बात करते हैं, यानी कि सीतोपलादी चूर्ण में क्या क्या होता है। दोस्तों, इसमें होता है पिपली, इलायची, दालचीनी, अंसलोचन और मिश्री। इस प्रकार के इंग्रेडिएंट्स को मिलाकर इसको बनाया जाता है। तो फ़ायदों की बात करूँ तो जिनको सर्दी, जुकाम, कफ, खांसी की प्रॉब्लम रहती है, उस कंडीशन में काफ़ी अच्छी मेडिसिन होती है। उन्हें इसका सेवन ज़रूर करना चाहिए। दोस्तों, अगर देखिए, खांसी चाहे सूखी हो या बड़गों वाली, सभी में बहुत असरदार होता है। इसके अलावा आपको कोई एलर्जी होती है या फिर कफ वाली खांसी चलती रहती है, छाती में कफ जम जाता है, उसमें भी काफ़ी उपयोगी रहती है। ब्रोंकाइटिस, अस्थमा, साइनस के अंदर भी इसका काफ़ी बढ़िया फ़ायदा देखने को मिलता है। जिनके फेफड़े कमज़ोर है, यानी फेफड़ों की कमज़ोरी में भी इसका यूज़ किया जाता है। फेफड़ों को मजबूत करने का काम करता है। फेफड़े के लिए एक बेहतरीन टॉनिक होता है ये। बहुत सारे लोगों के हाथ पैरों में जलन होती रहती है। अगर जलन जैसी की प्रॉब्लम है हाथ पैरों में, तो उस कंडीशन में भी आप काफ़ी असरदार होता है। अब देखिए, कफ एंड कोल्ड की वजह से जिनको कमज़ोरी जैसी महसूस होती है, कमज़ोरी हो गई है कफ कोल्ड नाल दी वजह में, उसमें भी इसका फ़ायदा होता है। ये आपकी कमज़ोरी को दूर करने का काम भी करता है। अब इसके अलावा देखिए, आपके पेट के लिए भी अच्छा है। पाचन शक्ति बढ़ाता है। जिनको भूख कम लगती है, खाने का मन नहीं करता, रुचि रहती है, उसमें भी ये यूज़फुल है। इसके अलावा मुंह का स्वाद खराब होता है, किसी तरह का टेस्ट नहीं आ रहा आपको, उस तरह की प्रॉब्लम को दूर करने का भी काम करता है। इसके अलावा टीबी या पुराना बुखार हो, पसली का दर्द हो, उस कंडीशन में बहुत अच्छा असर दिखाता है। तो इन सभी के प्रकार की प्रॉब्लम में सीतोपलादी का काफ़ी बढ़िया फ़ायदा मिलता है। आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, बात करें कि इसकी डोज की, आपको इसको कैसे लेना होता है, इसकी बात करें तो 3 से 5 ग्राम दिन में 2 या 3 बार आपको इसे शहद के साथ लेना चाहिए। दोस्ती, देखो, अगर शहद ना भी हो तो कभी इसको सूखा मत लें। शहद ना हो तो गुनगुने पानी से मिलाकर इसको ले सकते हैं। इसकी डोज जो होती है दोस्तों, वो हमारी प्रॉब्लम के हिसाब से होती है। आपको ज़्यादा समस्या नहीं है तो आप 2 बार ले लें। अगर प्रॉब्लम ज़्यादा है तो आप इसको दिन में 3 बार तक ले सकते हैं। डिपेंड करता है कि आपकी प्रॉब्लम कैसी है। इसे मेल फीमेल कोई भी ले सकता है, बच्चे भी ले सकते हैं, लेकिन बच्चों को देने से पहले डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें, क्योंकि डिपेंड करता है कि बच्चे की उम्र कितनी है। साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इसका ऐसा कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं देखा गया, लेकिन जिनको डायबिटीज़ है, शुगर है, वो ना लें। तो दोस्तों, ये थी सीतोपलादी चूर्ण के बारे में फुल जानकारी। अगर फिर भी आपको कोई क्वेश्चन आपके मन में रहा हो तो आप मुझे कमेंट्स करके बता सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।